हे परवर्दिगार, हे रहमत के मालिक, ऐसा रहमों करम कर, कि तमाम उम्र मैं तेरी भक्ति इबादत करता रहूँ, और अंदर बाहर, तेरी खुशियों से सदा लबरेज रहूँ, हे मोला, चाहे मुझे दुनिया में कोई भी, कितने भी बड़े दुख, परिशानी, संकट का सामना करना पड़े, लेकि मैं तुझे कभी नहीं बोलू, और अगर मुझे सभी सुख, शान्ती, वे परमानंद मिलते रहें, तो भी मैं दूर नहीं हर पल, हर क्षन, आपकी याद मेरे दिलों दिमाग में खुशते रहें, बाहरी तोर पर भले ही मैं बोलू या ना बोलू, लेके, अंत्या करन की तार तेरे से जुड़ी रहें, हे दाता, हे दया के सागर, मुझ पर ऐसा रहमो करम कर, ऐसी कृपा करते, कि मुझे वो खुशियां मिले, जो कभी मेरी कल्पना में भी नहीं हूँ, तेरे दर्शन दिदार से ही मेरी सांसे चलती है, तू ही है जो मुझे नेकी भलाई के रास्ते पर लेकर चलता है, मुझे ऐसी हिम्मत बक्ष कि मैं इस रास्ते पर द्रिटा से चलता जाए, और वो तमाम बुरायां जो मेरे अंदर है, वो दूर हो जाए, और वो तमाम गुण जो आपको पसंद है, वो मेरे अंदर आजाए, मुझे पर ऐसा रहमों करम करते, कि मैं स्यूरन, सेवा और जन जन का बला मामा, वे करो, जीते जी भी तेरे चर्णों से चुड़ा रहा, चर्णों में ओड निवे, वे मरनों पुरांत, तेरी कोद में बैठा निजनाम जाओ, वहाँ भी तेरी कोद में रहूं,